أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وشفيعنا بالقاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق الصادقين: إن الدين عند الله الإسلام. صلوات بيدنا محمد. جانوروں کی بھی طاقت کی حد معین ہے کہ شیر میں اتنی طاقت ہے، ہاتھی میں اتنی طاقت ہے، لیکن انسان کی طاقت کی کوئی حد ہی معین نہیں. کبھی راستے میں پہاڑ آیا تو اس کا کلیجہ برماتا ہوا ادھر سے ادھر نکل گیا، کبھی راستے میں سمندر آیا تو نیچے سے ٹنل بنا کے ادھر سے ادھر چلا گیا، کبھی ہواؤں میں اڑ رہا ہے، کبھی فضاؤں میں پرواز کر رہا ہے، دیر تک دیکھتا رہا چاند کو سینکڑوں سال، ایک دن جسٹ لگا کہ اس کے اوپر بھی ٹہل کے چلا آیا اور گھوم کے چلا آیا، تو معلوم ہے کہ اس کی طاقت کی کوئی حد ہی نہیں ہے کہ یہ کتنا طاقتور ہے، کتنا طاقتور ہے انسان، جس کی کوئی حد ہی نہیں ہے کہ اس کی طاقت کتنی طاقت ہے. یہ شیر سے زیادہ درندہ ہے، یہ سانپ سے زیادہ زہریلا ہے، یہ کبوتر سے زیادہ انوسنٹ ہے، اس کی شرافت دیکھیے تو اس کی شرافت کی کوئی حد نہیں ہے، اس کی ضلالت دیکھیے تو اس کی ضلالت کی کوئی حد نہیں ہے. جو شکار کے ماہر ہیں وہ بتاتے ہیں کہ اگر شیر آدم خور ہو جائے، مائنیکر ہو جائے، تو ایک آدمی کو اگر کھا لیتا ہے وہ، تو کم از کم 3 دن ریسٹ کرتا ہے، آرام کرتا ہے، سوتا ہے. تو مطلب ایک آدمی کے کھا لینے کے بعد ساری دنیا اس کے شر سے 3 دن تک کے لیے محفوظ ہو جاتی ہے. لیکن انسان شہروں کو آگ لگا دے لیکن خون کی پیاس نہ ہو جائے. سانپ کے لیے، سانپ کے زہر کے ماہر جو ہیں وہ بتاتے ہیں کہ اس کے منہ میں ایک زہر کی تھیلی ہوتی ہے، اس کے اندر ایک مقدار زہر ہوتا ہے. جب وہ کاٹتا ہے تو وہ اپنے دانتوں کے ذریعے وہ زہر انجیکٹ کر دیتا ہے آدمی کی باڈی میں، جس کی وجہ سے آدمی مر جاتا ہے. لیکن وہ کہتے ہیں ماہرین کہ اگر وہ زہر ختم ہو جائے، اتنا کاٹے وہ کہ وہ زہر کی تھیلی میں زہر ختم ہو جائے، تو پھر دہشت سے مر جائے آدمی تو مر جائے، مگر صاف زہریلا نہیں رہ جاتا. جب تک فطرت فیاض اس کو پھر سے وہ زہر کا عطیہ نہ دے دے، اس وقت تک اس کے اندر کوئی خطرہ نہیں ہے. اس کا کاٹ لینا کسی معمولی جانور کا کاٹ لینا ہے ذرا سا، اور کوئی بھی نہیں. تو معلوم ہے سانپ کے لیے نقصان پہنچانے کی ایک حد ہے، لیکن انسان کے نقصان پہنچانے کی کوئی حد نہیں. یہ اونچا ہونے پہ آئے تو اس کی کوئی حد نہیں، یہ نیچا ہونے پہ آئے تو کوئی اس کی حد نہیں. اگر گرنا شروع کرے تو اس کا خالق کہہ دے کہ انہوں کا ہجارا، یہ تو پتھر ہیں بلکہ ان سے بھی زیادہ بدتر ہیں. تو اگر گرنے پہ آئے تو پتھروں سے زیادہ بدتر ہو جائے، اور اگر برندیوں پہ جائے تو فرشتے بھی رک کے کہنے کانپ کے کہ اگر آگے بڑھوں گا تو جل جاؤں گا، اور یہ بلند ہوتا چلا جائے تو عزیزان گرامی انسان ہر منزل میں انسان ہی نظر آئے گا، ہر اچھائی میں انسان، جنت کے ہر درجے میں انسان، جہنم کے ہر طبقے میں انسان، ہر اچھائی میں انسان، ہر برائی میں انسان، ہر عزت میں انسان، ہر رسوائی میں انسان، جج بھی انسان، وکیل بھی انسان، مجرم بھی انسان، گواہ بھی انسان. یہ انسان کے کیریکٹر کی ورائٹیز ہیں عزیزان گرامی، اور کچھ نہیں. یہ ہر جگہ پر انسان نظر آ رہا ہے. جو نماز پڑھا رہا ہے وہ بھی انسان، جو اس کے پیچھے کھڑے ہو کے نماز پڑھ رہے ہیں وہ بھی انسان،
नमाजी जब सजदे में चले जाए तो नमाजियों की जूतियां लेके गायब हो जाने वाला भी इंसान और तब कई दफा मस्जिद में ऐसे वाकयात हों तो ढूंढ भाल के उसको पकड़ने वाला भी इंसान, जब ज्यादा पिट जाए तो उसको छुड़ाने वाला भी इंसान। तो मालूम है इंसान के किरदार में रंगा रंगी और इंसान के किरदार में दरिंदगी भी है, इंसानियत भी है, जलालत भी है, शराफत भी है, खैर भी है, शर भी है, नेकी भी है, बदी भी है, ये पत्थर से बदतर भी है, ये फरिश्तों से बेहतर भी है, सब कुछ यही है। तो मजहब इसलिए आया दुनिया में कि इंसान को इंसान बना सके। इसलिए ये समझ लीजिए कि एक तरीके से गीली मिट्टी है गुंधी हुई, जो शक्ल चाहे दे दीजिए, बर्तन बना लीजिए, खिलौना बना लीजिए, जो चाहे बना लीजिए, मिट्टी आपके हाथों में है नर्म मिट्टी, उससे आप जो चाहिए वो बना लीजिए, गुंधी भी मिट्टी है और उस मिट्टी से हर चीज बन सकती है। बिल्कुल उसी तरीके से इंसान भी है कि मिट्टी का बना हुआ है, ये नरम मिट्टी है, इसको जिस साचे में चाहे ढाल दीजिए। तो मजहब इसको इंसानियत के साचे में ढालने आया है। मजहब का बुनियादी मकसद यह है कि इंसान इंसानियत के साचे में ढले, नेकी के साचे में ढले, खैर के साचे में ढले, अच्छाई के साचे में ढले, इसकी वजह से दुनिया में फूल खिले, इसकी वजह से दुनिया में आग न लगे, इसकी वजह से इंसानों को सुकून मिले, इसकी वजह से इंसानों को जहमतें और परेशानियां न हो, ये इंसानों के दिल खुश करने का जरिया बने, ये इंसानों के दिल दुखाने का सबब न बन जाए। समझे आप? तो मालूम है कि इंसान जो है वो सब कुछ है और उसके वास्ते अल्लाह ने इंसान को इंसान बनाने के वास्ते इस गुंधी हुई मिट्टी से इंसान उभारने के लिए अल्लाह ने रहबरों को भेजा। रहबर जो आए हैं वो इसलिए आए हैं कि इस इंसान को इंसान बना सके। और रानी ग्रामी रहबरों की जरूरत इसीलिए है इस दुनिया में कि वो इंसान को अच्छाई की तालीम देते हैं और इंसान को बुराई से रोकते हैं। और मजहब भी इसीलिए आया है कि इंसान को अच्छाई के रास्ते की तरफ लेके चले और इंसान को बुराई के रास्ते से रोके। अब अच्छाई के रास्ते पर चलने के लिए थोड़ी जहमतें तो जरूर पड़ती हैं कभी कभी, मगर बाद में राहत है। बुराई के रास्ते पर चलने के लिए थोड़ा सा प्रेशर तो होता है लेकिन बाद में तकलीफ ही तकलीफ है और रहमत ही रहमत। अल्लाह ने रास्ते खुले रखे हैं और कुरान में साफ लफ्जों में ऐलान कर दिया है कि इन्ना हदैना हुस्सबील इम्मा शाकिरन व इम्मा कफूरा। हम जबरदस्ती नहीं करते किसी के ऊपर, हमने रास्ते दिखा दिए, बता दिया है। जैसे अक्सर आपने देखा होगा कि दोराहों के ऊपर रास्ते के लिए एरो बना के वो लगा देते हैं कि ये सड़क इधर जाती है, ये सड़क उधर जाती है। बोर्ड लगे होते हैं जिसके ऊपर रास्ते लिखे होते हैं कि अगर आपको कानपुर जाना है तो आप इस तरफ जाइए, अगर आपको बनारस जाना है तो आप इस तरफ जाइए, अगर आपको सीतापुर जाना है तो आप इस तरफ जाइए। उसके अंदर जबरदस्ती नहीं है उस लिख देने से कि आप किधर जाइए, जिधर आपका दिल चाहे या जिधर आपकी जरूरत आपको मजबूर कर रही हो आप उधर चले जाइए। हमने आपको रास्ता बता दिया है ताकि आप भटक न जाइए। ये न कहिए कि हम बनारस जाने वाले थे कानपुर की तरफ निकल गए, हम सीतापुर जाने वाले थे बनारस की तरफ निकल गए। भाई इसी तरीके से दुनिया में दो ही रास्ते हैं, या जन्नत है या जहन्नम है। मजहब ने बता दिया कि इधर से जाओगे तो ये रास्ता जन्नत को जाता है, इधर से जाओगे तो ये रास्ता जहन्नम को जाता है। Allah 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 Allah
अगर जन्नत के जाने के रास्ते की ओर तुम्हारा ध्यान है और जन्नत में जाना चाहते हो तो ये रास्ता खुला है, घर चले जाओ, जबरदस्ती तुम्हें मारपीट के जन्नत की तरफ नहीं ले जाया जाएगा। और अगर जहन्नम की तरफ जाना चाहते हो तो ये भी रास्ता खुला है, इसे तो अपने अपनी मर्जी चले जाओ। लेकिन असल मसला ये है कि उनका बात अगर इतनी ही सी है जितनी आप फरमा रहे हैं तो कौन बेवकूफ ऐसा है जो जहन्नम में जाएगा, तब तो सारी भीड़ जन्नत की तरफ चलेगी। जब रास्ता लिखा हुआ है कि जन्नत का रास्ता है तो उधर ही जाएगा। अब मैं आपसे बताता हूँ कि कौन से लोग हैं कि जो जहन्नम की तरफ चले जाते हैं और कैसे लोग हैं जन्नत की तरफ चले जाते हैं। इसलिए कि जब पहली नजर में और पहली मर्तबा में तो दिल यही चाहता है कि जन्नत में जाए, भाई जन्नत का रास्ता किधर है, चाहिए साहब देखिए लिखा हुआ तो है जन्नत का रास्ता बना हुआ है, यही रास्ता जन्नत को जाता है, सीधा सीधे चले जाइए बस जन्नत में पहुंच जाइए। अब जो देखा तो बड़ा उबड़ खाबड़ रास्ता और बड़ा बेतुका रास्ता और गर्मी बहुत तेज और सूरज चमक रहा है और लू चल रही है और गर्म हवा के थपेड़े आ रहे हैं और न कोई दरख्त नजर आ रहा है, न कोई साया नजर आ रहा है, न कहीं पानी नजर आ रहा है, का ये रास्ता जन्नत को जाता है। रास्ता तो यही है। अभी बड़ा बड़ा माहौल खराब है, बहुत मौसम खराब है, गर्मी बहुत है, ठहर जाओ शायद थोड़ी देर में कुछ गर्मी कम हो जाए, लू का जोर कम हो जाए तो चलते हैं, जाना भी होना चाहिए मगर अभी क्या जल्दी है। उनका नहीं कोई जल्दी नहीं है, इत्मीनान से आप फैसला की जगह चल रही है। इतने में किसी ने कहा कि जहन्नम का रास्ता भी देखा आपने, उनका मैं क्या वक्त और जहन्नम का रास्ता, जब जन्नत के रास्ते का हाल है तो जहन्नम के रास्ते में तो शोले भड़क रहे होंगे और क्या होगा, उसको देख के क्या करेंगे। बता रहे देख तो लीजिए, अगर हम ये सब कहते हैं कि चले जाइए देख लीजिए, लेकिन एक दफा देख तो लीजिए, देखने में क्या है, कोई जल्दी थोड़ी है। कहा अच्छा चलो देखे लेते। अब जो उधर गए तो वो एरो बना हुआ है, उसके बाद लिखा है कि रास्ता सीधा जहन्नम हो जाता है। लेकिन अब जो रास्ते को देखा तो अमर छाए रहे हैं और बेहतरीन मौसम है, तो ठंडी हवा चल रही है, दरख्त जो है वो झूम रहे हैं और नहरें जो है वो बह रही हैं और फल जो है वो दरख्तों में लगे हुए हैं और इतना नीचे से लगे हुए हैं कि अपने हाथ से तोड़ लीजिए, और होटल खुले हुए हैं और खाने पक रहे हैं और सब हो रहा है, ऐसा रास्ता कि देखा तो देखते ही रह गए। हमें ये रास्ता जहन्नम को जा रहा है, कहा जी हाँ लिखा हुआ है आप देख लिया, नजर हटाने को दिल नहीं जा रहा, एकदम उमदा रास्ता, क्या क्या मैं बोर्ड बदल तो नहीं गया कहीं, नजर कैसी बात करते हो, ये इलाही कारखाना है यहाँ बोर्ड कैसे बदल जाएंगे, बोर्ड नहीं बदल सकते हैं, ये गलत बात है, ये अनम का रास्ता है। वाह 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 सुभान अल्लाह क्या रास्ता। अगर दफा हसरत भरी नजरों से देखते रहे, सारे छोड़ो भाई जाना का रास्ता जाना जन्नत ही है, पलट गए उधर वहां गए तो वही भाग भाग कर रहा है, वही लू चल रही है, गर्मी और तेज हो गई, मौसम और खराब हो गया, लू के थपेड़ों में और शिद्दत पैदा हो गई, रास्ते में और मालूम है कि टूटे हुए शीशों के टुकड़े भी पड़े हैं और कीलें भी पड़े हैं और पैर भी लहूलुहान हो जाएंगे और कांटे भी लगे हुए हैं, अरे तो यहाँ तो और हालत खराब हो गई, इधर की तबीयत नहीं मानी, फिर पलट के जहन्नम के रास्ते की तरफ चले गए। फिर हजर से देख रहे हैं, नजर जमी भी है उस आम के दरख्त के ऊपर जिससे आम लटक रहा है, इस तरीके से हम चाहें तो हाथ बढ़ा के तोड़ लें। भाई एक ये तो बताओ कि यहाँ ये सब सामान जो मिलता है ये किस दाद से मिलता है,
सूरज में घूर के देखा, कहा तुम उधर के मालूम होते हो जो माल की कीमत पूछ रहे हो, ये जहन्नम का रास्ता है, यहाँ किसी माल की कीमत नहीं दी जाती है, जो तुम्हारे हाथ लग जाए तुम्हारा जो तुम्हारे हाथ लग जाए तुम्हारा, ये कोई जन्नत का रास्ता थोड़ी है। जब माल किसका है और कीमत किसको दी जा रही है, कितने का है, यहाँ ये सब चक्कर यहाँ नहीं चलता है। यहाँ जिस चीज पर तुम्हारा कब्जा हो जाए वो बस तुम्हारी है, समझ लो। यहाँ कीमत कीमत का सवाल नहीं होता है, यहाँ पैसे ऐसे नहीं लिए जाते किसी चीज से, सब चीजें फ्री है। ना कब्जा शर्त है तुम्हारा, कब्जा हो जाए तुम्हारा बस तुम्हारा माल, तो बस भाग्य तो और उमदा बात है, इससे बढ़ती और क्या है। इधर गए उधर आए, इधर गए उधर आए, इधर गए उधर आए, आखिर में तबीयत नहीं मानी, क्या अच्छा चलो जहन्नामी में चले। जहन्नम के रास्ते की तरफ कदम बढ़ा दिए, जबरदस्ती नहीं, मारपीट से नहीं, किसी के दबाव में नहीं, अपनी तबीयत के कहने से। तो देर से नजर में वो दशहरी हम था जो लटक रहा था दरख्त से, सबसे पहले तो उसी को तोड़ा। वाह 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 वाह, क्या मजेदार आम है, क्या मीठा आम है, क्या खुशबूदार आम है, वाह। इधर से आगे बढ़े, अंगूर लटक रहे थे, अंगूर खाए, इधर से लिया, इधर से संतरा खाया, इधर से होटल में जाके ठंडा गिलास पानी का पिया, खाते पीते हंसते गाते चले जा रहे हैं। थोड़ी दूर आगे बढ़े और आगे बढ़े और आगे बढ़े, चलते चलते जब और थोड़ा आगे बढ़ गए तो हवा की ठंडक कुछ कम होने लगी, और आगे बढ़े तो अवर गायब होने लगा, और आगे बढ़े तो आसमान से सूरज निकला या धूप निकल आई, और आगे बढ़े तो धूप में गर्मी बढ़ने लगी। भाई यहाँ तो काफी गर्मी है, तो उनका भाई जैसे जहन्नम का रास्ता ही है, गर्मी तो हो गई। अच्छा लाओ जरा सा संतरा, तो हल्ला खुश हो रहा है, संतरा लेकर खाया, ये तो कड़वा है, तो मीठा लाओ। का मीठा नहीं, यहाँ संतरे का यही कहते। और आगे बढ़े, रास्ता खराब होने लगा, सड़क चढ़ी लकड़ी होने लगी, समझ के चलो भाई देखो कांटे दिए रास्ते में, उनका क्या आगे और कांटे नहीं, तो जहन्नम का रास्ता है। जैसे जैसे आगे बढ़ते गए वैसे वैसे मंजर बदलते गए, यहाँ तक के एक ऐसी मंजिल में आ गए कि आप समझ में नहीं आता कि आप क्या करें, अब तो आके फंस गए। यह है जहन्नम का रास्ता, और जन्नत का रास्ता बाजी ऐसे जिया लेगी थे कि भाई चाहे जो कुछ भी हो जाए, गर्मी हो या खून बहे या घुटना फूटे या पैर से तलिए से लहू बहे, जाएंगे तो जन्नत ही में। जन्नत के रास्ते की तरफ क्या खड़े हुए, चले थोड़ी दूर, चले गिरे, घुटने में चोट आई, खून बहा, तलवे के अंदर कांटा चुभा, खून बहा, और आगे बढ़े और आगे बढ़े तो रास्ता सीधा होने लगा। था देखो अब ठीक है रास्ता, वैसा नहीं जैसा वहां पर था, अब धीरे धीरे आगे बढ़ रहे हैं, तो कुछ फूल खिले हुए मिले, कहा यहाँ तो फूल भी खिले हैं, कहा हाँ ये तो है जन्नत का रास्ता, आगे इससे अच्छा है। तो और आगे बढ़े तो कुछ दरख्त भी मिले, कुछ पानी भी मिला, कुछ जख्म धोए, कुछ पानी पिया, कुछ दम में दम आया, जितना आगे बढ़ते गए उतना अच्छा रास्ता मिलता गया, जितना और आगे बढ़ते गए उतना और अच्छा रास्ता मिलता गया, उतना मौसम अच्छा होता गया, उतना फुर्ती बढ़ती गई, उतना आसमान पर बादल छाते गए। कहा भाई वाह वाह, इस्तीफा में तो बड़ा खराब लग रहा था, अब तो यहाँ सब कुछ है, कहा नहीं आगे बढ़ो इससे अच्छा मिलेगा तुम्हें, तुम तो आए हो जन्नत के रास्ते की तरफ, तो जन्नत की तरफ जाओ, इससे आगे जितना जितना आगे बढ़ते जाओगे उतना उतना मंजर जो है वो और हसीन होता जाएगा। तो अलीजान गिरामी, ये दुनिया, ये तो मैंने मिसाल दी है, लेकिन जिंदगी में ये चीज 99% अगर इंसान जिंदगी को गौर से देखे तो जन्नत और जहन्नम का रास्ता इसी दुनिया में दिखाई दे जाता है, इसी दुनिया में दिखाई दे जाता है। जो मरने के बाद जो होगा वो तो होगा, वो तो बिल्कुल उस पर यकीन है जो अल्लाह ने फरमाया, जो कुरान ने कहा, लेकिन हमें अगर आंखें खोल के चले तो अभी दिखाई देता है।
जवानी थी, शबाब था, अब कैसी जन्नत कैसा जहन्नम कैसा ये कैसा वो, ये जायदाद बेवा की है, ये माँ यतीम का है, ये मस्जिद की जमीन है, ये इमाम बाड़े का की प्रॉपर्टी है। अरे हम भी तो अल्लाह के बंदे हैं, अगर हमने खा लिया तो क्या हुआ, अल्लाह का माल है, अल्लाह के बंदे ने खा लिया उसमें कौन सी बात है। मस्जिद अल्लाह का घर है, हम अल्लाह के बंदे हैं, मस्जिद का पैसा हम खा जाए तो क्या बुरा है। उस वक्त तो बहुत खिलेगा, इसलिए 22 वर्ष की उम्र है, जवानी है, शबाब है, और जवानी शबाब है, आगे बढ़ते गए, आगे बढ़ते गए, जिंदगी गुजरती गई, हर चीज मजा दे रही है, हर चीज में प्लेजर है, हर चीज अच्छी लग रही है, हर चीज के अंदर लुत्फ है, लेकिन जिंदगी और आगे बढ़ी, कुछ उम्र बढ़ते बढ़ते 40-40 क्रास करने लगे, अब कुछ गड़बड़ शुरू हुई, फिर डॉक्टर के पास गए, उनका ऐसा है क्या अपनी शुगर से खड़ा लिए, और शुगर देखे खराई सारे इतनी ज्यादा, पर देखिए अगर जिंदा रहना है तो मीठी चीजें खाना छोड़ दी, तुम्हारे वहां स्वीट डिशेस तो मानना तुम, अब उसके बाद अब कुछ दिन गुजरे, अब उसके बाद ब्लड प्रेशर इतना देगा, ठीक है नमक ना खाइएगा, नमक आपके लिए जहर है, तो पुलाव भी गया सरदा भी गया, जो जिंदा है मगर नेमतों में लज्जत जो है वो घटती जा रही है, तकलीफें जो है वो बढ़ती जा रही है, परेशानियों में इजाफा होता जा रहा है, समझे आप, दवाओं का सिलसिला ज्यादा होता जा रहा है, अब होते होते आखिर में एक मंजिल वो आ गई कि अपने बिस्तर के ऊपर लेटे हैं, इंतजार है मौत में और सीने के ऊपर बोझ है कि या अल्लाह हमने क्या किया अपनी जिंदगी में, अब न खा सकते हैं न पी सकते हैं, जो तस्वीर बनाता है वो कार्टून भी बनाना जानता है, ऐसा नहीं कि तस्वीर बनाने वाला कार्टून न बना सके, तस्वीर बनाने वाला कार्टून भी बनाता है, जिसने हमारी सूरत को तस्वीर बनाया था उसने जब चाहा उस तस्वीर को कार्टून में तब्दील कर दिया, दांतों को बीच से निकाल दिया, छुट्टी को नाक से मिला दिया, अच्छी खासी सूरत जो थी वो आप कार्टून बन के रह गई, नदिया हुआ क्या मोहल्ले के लड़के जो है वो कचरा निकलते हैं, हम अब इधर बैठे रहते हैं, घंटों बातें किया करते हैं, रोक लेते हैं, इधर से चलो महाराष्ट्र में बैठे होंगे, एक जमाना वो था कि जब लोग हमारे पास घूम घूम के आया करते थे इसलिए कि हमारे साथ बैठने में उनको एक प्लेजर था, अब हमसे भागना शुरू हो गए, देखिए अभी मौत नहीं आई है लेकिन जिंदगी के अंदर प्लेजर जो है वो घट गया, खत्म हो गया, और वो भी है कि जो जन्नत के रास्ते की तरह चल पड़ा, मुसीबतें आई, तकलीफें आई, लड़का बीमार भी है, सर्दी का असर हो गया, सीना झड़ा गया है, पैसे है नहीं, कर्ज मिला नहीं है, अमानत मस्जिद की अच्छी भी है, कई दफा दिल में नियत हुई कि इसने खर्च कर दो, फिर हुआ कि भाई अल्लाह को टाल देगा, मस्जिद के पैसे में ख्यानत ना करो, ये अल्लाह का माल है, वो रात गुजर गई, सवेरे कहीं से कर्जा भी मिल गया, बच्चे की दवा भी आ गई, वो ठीक भी हो गया, होते होते फिर कहीं से कारोबार भी लग गया, फिर होते होते लड़का बड़ा हो गया, उसको भी कहीं से कुछ आमदनी हो गई, अब वो बुढ़ा भी इंतजार मौत में लेता है मगर उसका सीना हल्का है, इसलिए कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने मुझे उन मुसीबतों से बचा लिया कि इनके अंदर अगर मैं फंस जाता तो जिंदगी बर्बाद हो जाए, समझे, और अल्लाह ने गिरामी इंसान अपनी नेकी की वजह से, अपनी अच्छाई की वजह से, अपने किरदार की वजह से जब दुनिया से चला जाता है तब भी याद रखा जाता है, और जब तक दुनिया में रहता है जब भी याद रखा जाता है, तो काबिल तारीफ वो इंसान है जो मौला ने तारीफ की है इंसान की,
कि जब जिंदा हो और दुनिया में हो तो लोग अपने मसाइल, अपने जरूरियात, अपने मामलात उसके सामने लेके आए और वो उनको हल करे, और जब चला जाए तो मुश्किलात में, परेशानियों में, तकलीफों में उसकी याद है। और ये ख्याल हो कि अगर इस पर वो मौजूद होता तो इस मुश्किल में, इस परेशानी में हमारी मदद करे। अजाने गिरानी, असल मसला यही है कि इंसान इंसान बने, इंसान इंसान बने, और काबिल तारीफ वही इंसान है कि जो याद रखा जाए अपनी नेकियों से, अपनी अच्छाइयों से, अपने मिजाज से, अपने अखलाक से, अपने किरदार से। और अल्लाह ने जिस इंसान को पूरी दुनिया की हिदायत के वास्ते भेजा था और पूरी दुनिया के लिए रहमत बना के भेजा था, उसको इतना अखलाक अजीम भी दे के भेजा था कि उसके खुल्क को खुल्क अजीम कहा गया, उसके खुल्क को खुल्क अजीम कहा गया, उसके अखलाक को अखलाक अजीम कहा गया। इसीलिए कहा गया कि उसका किरदार, उसकी सीरत, उसका अमल, उसकी जिंदगी एक ऐसे अखलाक का नमूना थी, एक ऐसे अखलाक का मुरक्का थी, एक ऐसे किरदार की तस्वीर थी कि जिसकी मिसाल कायनात आलम के अंदर नहीं। अजीजों, सही मानों में मदद इसीलिए आया है, तबलीग के दो हिस्से हैं, एक जबान से तबलीग करना, क्या ऐसा करो ऐसा ना करो, ये सही है ये गलत है, ये मुनासिब है ये नामुनासिब है, और एक अपने अमल से तबलीग करना। इस्लाम ने इन दोनों चीजों को साथ रखा है। अगर एक तरफ ये बताया है कि ये करो ये ना करो, ये सही है ये गलत है, ये दुरुस्त है ये नादुरुस्त है, इसमें इंसानों की भलाई है इसमें इंसानों की बुराई है, तो वहां ऐसे इस्लामी किरदार के साथे में ढले हुए पैटर्न भी भेजे कि जिनके जरिए से दुनिया अमली सबूत भी फराहम कर सके कि देखो अगर अमली जिंदगी गुजारना है तो इस तरह गुजारो जैसे ये जिंदगी है। कुल इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह फत्तबिउनी युहिब्बुकुम अल्लाह, कह दीजिए कि अगर तुम अल्लाह को दोस्त रखना चाहते हो तो मेरा इत्तेबा करो, मेरी पैरवी करो, मेरी सीरत पर चलो। तो अगर रसूलुल्लाह ने कुरान पेश किया तो कुरान के साथे में ढली हुई अपनी सीरत भी पेश की कि अगर एक तरफ कुरान में आयत पढ़ोगे तो मेरी सीरत तो उसके आईने में देख लोगे कि कुरान का मतलब क्या और मजहब ने क्या कहा और मजहब ने क्या बताया। ये इस्लाम है और ये मजहब है। अल्लाह ने इसीलिए इंसानों को, इंसानों में कुछ इंसानों को रहबर बना के भेजा। अब मजहब को पहचाने के लिए और मजहब को समझाने के लिए और मजहब को बताने के लिए जितने इल्म की जरूरत थी, जितने कमाल की जरूरत थी, जिसकी जरूरत थी किरदार की, वो इस मिट्टी के बने हुए इंसान के बस में नहीं थी। जितनी बड़ी इमारत बनना थी वो इस बुनियाद पर नहीं बन सकती जिस बुनियाद के ऊपर इंसान बनाया गया। इसकी तहरीक बता दी गई है कि मिट्टी से हुई है। अब अगर कोई शख्स ये चाहे ये पिंडाल बना है यहां, ये पिंडाल छोटे छोटे पिलर हैं, इन पर कपड़ा लगा दिया गया तो पिंडाल बना दिया गया है। उनका ऐसा कीजिए कि पिलर तो लगे ही हैं, फिर उसका आरसीसी डाल दीजिए। तो इंजीनियर कहते हैं इन पिलर के ऊपर आरसीसी नहीं डाली जा सकती, ये टूट जाएंगे। अगर आपको हाल बनाना है तो नीचे जमीन से पिलर उठाइए आरसीसी के, तब उसके ऊपर आरसीसी की स्लैब पड़ेगी। तो अजीजान गिरामी, कुरान जो आया वो इंसानी बस में नहीं है कि मिट्टी का बना हुआ इंसान कुरान का बोझ उठा ले और इस्लाम के तालीमात को दुनिया तक पहुंचा दे और मजहब को सही माने में पहुंचा दे। लिहाजा जरूरत इस बात की है कि बुनियादी तौर से उसके अंदर इक्तदा से ऐसा हो कि जो इल्मे कुरान का बोझ उठा सके। इसलिए कि कुरान ने खुद कहा कि अगर हम पहाड़ पर नाज़िल कर दिए जाए तो पहाड़ सुरमा हो जाए। क्या कह रहा हूँ, तो हमारी ताकत हिमालय की इतनी तो नहीं है।
इससे हिमालिया सुरमा हो जाए, अगर हमारे ऊपर वो कुरान रख दिया जाए तो हमारे तो सुरमे का भी बताना लगे। लिहाजा जिसको इल्मे कुरान दिया गया है उसको नूरानी होना चाहिए, खाकी नहीं होना चाहिए, खाकी नहीं होना चाहिए। अजीजाने गिरामी, इसीलिए रहबर अल्लाह ने भेजे नूरानी बना के। अब ये मजहब की पॉलिसी थी कि अगर वो उसी ताबिश अनवार के साथ आ जाते तो मजहब की आजादी में खलल पहुंचता। हमने रास्ते दिखा दिए जिधर दिल चाहे चले जाओ, ये फलसफा गलत हो जाता, ये फलसफा सही न रहता। इसलिए कि रात के 12 बजे निकाय की रोशनी हो गई और दिन हो गया, मलमा क्या हुआ, क्या कोई नबी इधर से गुजर रहे होंगे, उनकी रोशनी है। तो अजीजाने गिरामी, अगर नबी उस मटीरियल का बना हुआ आ जाए जिस मटीरियल का सूरज बना हुआ है हमको दिखाई देता है तो हम बौखला के कलमा पढ़ लेंगे। तो अल्लाह को अकल की कसौटी पर कसा हुआ कलमा चाहिए है, बौखलाया हुआ नहीं चाहिए कि घबरा कर पढ़ लिया कलमा। नहीं, तुम्हारा दिमाग कबूल करे, तुम्हारी अकल कबूल करे, तुम्हारी फिक्र कबूल करे तो ठीक है, जबरदस्ती नहीं है कि हम ताकत के जोर के ऊपर तुम्हें कलमा पढ़वा दें। तो अल्लाह की मशीयत में ये गुजरा कि रहबर जो है वो देखने में जाहिरी हैसियत से हमारा आपका जैसा हो और उसकी असलियत नूरानी हो, असलियत नूरानी हो ताकि दीन का काम संभाल सके, जाहिर बशरी हो ताकि जबरदस्ती ना हो सके किसी के ऊपर के जबरदस्ती इसको कलमा पढ़वा दिया गया। और अजीजाने गिरामी, अगर इसकी मिसाल देखना है आपको तो आप कुरान शरीफ को देख लीजिए। ये कुरान की असलियत जो है वो नूर है, लेकिन जाहिर जो है वो किताब है। कुरान एक तरफ तो ये कहता है कि अगर हमारी ताबिश अनवार वो है कि जो पहाड़ को सुरमा कर दे, तो अगर उसी ताबिश अनवार के साथ इस दुनिया में आ जाता तो जिस स्टेज पर हिमालिया सुरमा हो रहा हो ये दुनिया कहां ठहरती। लिहाजा हिदायत के वास्ते उसको वो शक्ल किताब भेजा। तो अब कुरान हमारे घरों में जो है वो किताब की सूरत में है, कागज भी है, रोशनाई भी है, मतबे का नाम भी पड़ा है, जिस शख्स ने उसको लिखा है किताबत की है उसका नाम भी उसमें लिखा हुआ है, ये सब कुछ मौजूद है, एक अलमारी में रखा हुआ है। जब चाहे हम उससे हिदायत लेने के लिए उसको पढ़ भी सकते हैं, लेकिन उसकी हकीकत जो है वो नूर है। बिल्कुल उसी तरीके से मोहम्मद वाले मोहम्मद जो हमारे दरमियान है वो शक्ल इंसान है मगर हकीकत नूर है, हकीकत नूर है। तो नूरानी और चीज है, जिस्मानी और चीज। उनका जो किरदार है, उनकी जो सीरत है, उनका जो अमल है, उनका जो अखलाक है, अगर इंसान उसको अपनाए थोड़ा सा भी झलक पैदा हो जाती है अगर, तो दुनिया में वाह वाह हो जाती है। वो सीरत और वो किरदार और वो अखलाक पैदा करना तो हमारे बस में नहीं है, मगर फिर भी अगर थोड़ा सा इंसान उसके ऊपर अमल करता है तो उसके किरदार और उसकी सीरत की तारीफ होती है। खुदा दर्जात आली करे ताहिर अब्बास साहब मरहूम के, जो अपने अखलाक की वजह से, अपने किरदार की वजह से, अपने मिजाज की वजह से अपने मुआशरे में, अपनी सोसाइटी में और जहां जहां गए वो और जिस जिससे मिले वो, उन्होंने उसके दिल में अपनी जगह बनाई, उनके मिजाज में जो नरमी थी, उनके अखलाक में जो वसत थी, उनके अंदर जो सदाकत को उभारने का जज्बा था, उनके अंदर जो हक बात कहने की जरूरत थी, वो उनके साथ चली गई। आज वो हमारे दरमियान नहीं रहे, मगर उनकी नस्ल यादें आज ताजा हैं, बल्कि मुद्दतों की यादें जो हैं ये ताजा रहेंगी।
और उनकी बातें याद आती रहेंगी। बहुत अरसे से मेरे उनके दरमियान भी ताल्लुकात थे। कभी कभी ऐसा भी होता है कि तशरीफ ले आते थे, सही रहा था मरहूम, वो भी यहीं रहते थे और आदम अखबार निकालते थे एक जमाने में। उनके साथ में अक्सर वेस्टर खासतौर से रमजान मुबारक में आ जाते थे अव्वल शाम, तो फिर सहरी खा के और सब करके जाते थे। और आकर घर बैठे बातें हुआ करती थी, तो उनके ख्यालात और उनके नजरियात और उनके अफकार जो थे वो जब सामने आए तो मुझे उनकी कदर बहुत हुई। और यकीन मानिए आप कि उनके सानिये का और उनके इस वाक़े का जो गम है मेरे दिल के ऊपर, मैं उसको बयान नहीं कर सकता और उसको लफ्ज़ों में उसका इजहार नहीं कर सकता, इसलिए कि कोई दो एक दिन की रस्मी मुलाकात के रास्ते गली में कहीं की मुलाकात नहीं थी, बल्कि घंटों बैठ के बातें होती थी, रात रात भर गुजर जाती थी बातों में। तो इस तरीके से जो उनका, और फिर एक जर्नलिस्ट की हैसियत से, एक सहाफ़ी की हैसियत से, एक अखबार नवीस की हैसियत से जो उन्होंने अपना किरदार निभाया जिंदगी भर, वो बहुत काबिले तारीफ। अजीज़ान गिरामी, इत्तिला देना और खबर पहुंचाना, जिसको आज की दुनिया में सहाफत कहते हैं या जर्नलिज्म कहते हैं, ये आज के नहीं है, ये हमेशा से है। खबर की बुनियाद, पूरा मजहब का सिस्टम जो है वो खबर के ऊपर कायम है और पूरा निजाम जो है वो खबर के ऊपर चल रहा है। अल्लाह ने गिरामी, कभी आपने ये सोचा कि मजहब जो है वो भी एक खबर ही है? इसीलिए नबी, लफ्ज नबी जो है, आपने इस पर गौर किया कि इसके माने क्या है? क्योंकि हमारी जबान उर्दू है और ये लफ्ज अरबी है, लिहाजा हम ये समझते हैं कि जिसको अल्लाह रहबर बना के भेजे उसको नबी कहा जाता है, ये नबी है। लेकिन नबी के माने डिक्शनरी में देखिए तो आपको मालूम हो कि नबी के माने क्या है। नबा अरबी जबान में खबर को कहते हैं, नबा जो है वो इत्तिला, इंफॉर्मेशन, न्यूज, खबर, इसको अरबी जबान में नबा कहते हैं। नबा नून बे अलिफ नबा, और जो खबर पहुंचाए और जो इत्तिला दे और जो उधर से न्यूज इधर दे उसको नबी कहते हैं, समझिया। तो पूरा निजाम नबूवत पूरी जो है वो खबर देना है, यानी अगर दुनिया में एक की खबर दूसरे को दे, इस शहर की खबर उस शहर में जाए, इस जगह की इत्तिला उस जगह जाए, इस वाक़े की इत्तिला उस जगह जाए, तो उसको जर्नलिज्म कहते हैं, उसको कहीं सहाफत कहते हैं, कहीं कुछ कहते हैं। लेकिन अखबार इसीलिए अखबार कहते हैं कि इसके अंदर खबर आती है, लेकिन पूरा दीन जो है वो खबर है, पूरा दीन जो है वो खबर है। ये जो किताबें हैं आसमानी, ये भी खबर है, ये उधर की खबर है जो सच्चे सहाफियों के जरिए इधर आई है। इसीलिए रसूल को मुखबिर साजिश कहा जाता है कि जो सच्चाई की खबरें दे, जो सच्चाई की इत्तिला दे वो मुखबिर साजिश। और अज़ीज़ाने गिरामी, पूरा कुरान भी एक इत्तिला है, जो वाकयात की इत्तिला, दीन की इत्तिला, हराम व हलाल की इत्तिला, सही और गलत की इत्तिला, जिसके जरिए दी गई है इंसानों को। हदीस को भी खबर कहा जाता है, हम लोग अपनी जबान में हदीस कहते हैं, लेकिन इनमें हदीस में अगर आप जाइए तो उसको खबर कहा जाता है। खबर यानी वो चीज जो मासूम के जरिए हमें मालूम हुई, वो इत्तिला जो हम तक पहुंची वो खबर है। पूरा निजाम कुरान भी खबर पर है जो रसूल लाए, और पूरा निजाम हदीस भी खबर पर है जो रावियों के जरिए आई। ये जिनको रावी कहा जाता है, ये दरअसल मजहबी सहाफी हैं जिनको रावी कहा जाता है, जिनके जरिए से खबर आती है।
जिनके जरिए से इत्तला आती है, उन्होंने उनसे कहा, उन्होंने उनसे कहा, उन्होंने उनसे कहा, उन्होंने उनसे कहा, उन्होंने इस किताब में लिखा। तो अब ये सिलसिला और ये लाइन जो है, ये इत्तला में तो रावियों की लाइन कहलाती है, लेकिन एक दूसरे को खबर देता गया, एक दूसरे को इत्तला देता गया, और वही इत्तला जो है वो किताब की शक्ल में आई और हमायाम में। तो इस तरीके से पूरा निजाम मजहब जो है और पूरा सिस्टम जो है वो खबर के ऊपर चल रहा है। और इसीलिए इस्लाम ने कहा है कि गवाहियों को ना छिपाओ, सच्चाइयों से मुंह ना मोड़ो, झूठी खबर ना दो, गलत इत्तला ना दो। अब सहाफी भी दो किस्म के होते हैं, एक वो होते हैं जो सच्चाई के साथ खबरें देते हैं, और एक वो होते हैं जिनकी खबरों में सच्चाई नहीं होती है। इसी सिलसिले में सिलसिले रवाज भी है कि ऐसे रावी भी हैं कि जिनकी रवायतें सच्चाई के साथ आती हैं, और ऐसे रावी भी हैं कि जिनकी रवायतों में सच्चाई नहीं होती है। समझिए, ये मजहबी वो सहाफी हैं जो येलो जर्नलिज्म के कायल हैं। एक जमाने में यह भी जमाना आया क्या खबरों के अंदर धांधली भी हुई, सिकंदर गिरेटवार के जमाने में जर्मनी में एक ऐसा तबका पैदा हुआ जिसने गैरो जर्नलिज्म को बहुत फरोग दिया। झूठ इतना बोलो, इतना बोलो, इतना बोलो, इतना बोलो, इतना बोलो कि सच समझ में आए। गलत खबर इतनी रिपीट करो, इतनी रिपीट करो, इतनी रिपीट करो कि सच्चाई खबर में आने लगे। यानी पीतल को इतना घिसो, इतना घिसो, इतना घिसो कि पहली नजर में सोना दिखाई देने लगे। यही थी जलो जर्नलिज्म कि जिसकी बुनियाद के ऊपर बहुत बड़े बड़े वाकयात तारीख आलम के अंदर हुए। जाहिर है कि मुझे ना उनको दोहराना है ना उनको पेश करना है आपके सामने, जो जानने वाले हैं वो इस चीज को जानते हैं और हकीकत से वाकई। लेकिन सच्चाइयों को गले से लगाने वाले और हकीकतों को सामने रखने वाले हमेशा से सच्चाई ही की तरफ रहे। और ऐसे लोग भी हैं और दुनिया में आज भी ऐसी सहाफत मौजूद है कि जो हुकूमत का मिजाज देखती है, जो हुकूमत का मिजाज देखती है, और जैसा मिजाज हुकूमत हो खबर उसी इलाके में ढाल के पेश की जाती है ताकि आवाम का जहन जो है वो उसको कबूल कर ले। और यही खबरें जब जमाना गुजर जाता है तो तारीख बनती है। तारीख की बुनियाद भी खबर पर है, मजहब की बुनियाद भी खबर पर है। तारीख क्या चीज है? जो तारीख लिखने बैठता है उसके ऊपर वही नहीं नाजिल होती कि ये लिख दो। वो 2000 वर्ष पहले की तारीख लिख रहा है, 4000 वर्ष पहले के वाकयात लिख रहा है, 10000 वर्ष पहले के वाकयात लिख रहा है। तो इसका मतलब ये नहीं है कि उस जमाने में मौजूद था जो देख के लिख रहा है। ये आंखों देखी नहीं लिख रहा है, ये खबर की बुनियाद पर लिख रहा है। तो अजीजाने गिरामी, तारीख भी लिखी गई तो अक्सर बेहतर हुकूमत का मिजाज देख के लिखी गई। इसीलिए ये बात कही जाती है, और मैं अक्सर बेहतर ये बात पढ़ता हूं मजलिस में, कि जहां तक वाकयात का सवाल है वहां तक तारीख मोतबर है। ताजमहल कब बना यह आपको तारीख बताएगी, बक्सर की लड़ाई कब हुई उसकी डेट आप तारीख से ले लीजिए, लेकिन ताजमहल बनाने वाले का किरदार क्या था ये तारीख सही नहीं बता सकती। बक्सर की लड़ाई में हक कौन था ये तारीख नहीं बता सकती। इसलिए कि तारीख मुतासिर होती है हुकूमत से, तारीख मुतासिर होती है इख्तदार से, तारीख मुतासिर होती है मुझसे जो तख्ते इख्तदार पर है। इसीलिए किसी शायर का ये शेर मुझे बहुत पसंद है कि जहां मैं काम हुकूमत का कर गई तारीख, जिधर की दौरे थे दुनिया उधर गई तारीख। तो तारीख दौलत दुनिया का रुख देखती है,
और सारी दौलत दुनिया करो देखने के लिए वो खबरें होती हैं कि जिनके जरिए से वो तारीफ मुरत्तब की जाती है। तो ऐसे रागी भी थे और ऐसे खबर देने वाले भी थे और ऐसे इत्तला देने वाले भी थे जो इख्तदार का रुख देख के रवायते बना रहे और खबरें दे रहे ताकि हुकूमत के मिजाज के खिलाफ ना गुजरे। सच्चाइयां छिपाई जा रही थी जिसके नतीजे में इस्लाम टुकड़ों में बट गया, जिसके नतीजे में इस्लाम टुकड़ों में बट गया। ये इस्लाम टुकड़ों में जो बटा है ये गलत खबरें देने की बुनियाद के ऊपर बटा। और अजीजानी गिरामी आज भी जो इस्लाम पर मुसीबत पड़ी है वो इसीलिए पड़ी है कि कुछ लोग ऐसे पैदा हो गए हैं और ऐसे पैदा नहीं हो गए बल्कि हर सदी में रहे कि जिन्होंने कुरान का गलत इंटरप्रिटेशन किया, जिन्होंने हदीस की गलत तावील की, जिन्होंने रसूलुल्लाह की तरफ मनसूब करके गलत बातें बयान की और वो सच समझी गई इसलिए कि उसके अंदर काल अल्लाह लगा हुआ था या काल रसूलुल्लाह लगा हुआ था। अगर काल अल्लाह लगा हुआ था तो इंटरप्रिटेशन गलत था, और अगर काल रसूलुल्लाह लगा हुआ था तो हो सकता है सिरे से खबर ही गलत हो, रसूल ने फरमाया ही ना हो और कहने वाले ने कह दिया। आज दहशत गर्दों के पास भी इस्लाम है और वो कहते हैं कि हम मुसलमान हैं, बल्कि हम ही मुसलमान हैं, हमारे अलावा सब काफिर हैं। तो आजीदान गिरामी ऐसा नहीं है कि अगर आप उनसे पूछिए तो उनके पास कोई दलील ना हो, वो भी कुरान पेश करेंगे, वो भी हदीस को कोट करेंगे, लेकिन वो इंटरप्रिटेशन कुरान के गलत होंगे, वो हदीसें गलत होंगी। इसलिए कि रूह इस्लाम के मुनाफी है दहशतगर्दी, रूह इस्लाम के मुनाफी है बेगुनाहों को कत्ल करना, रूह इस्लाम के मुनाफी है जुल्म वज़लम के बाजार गर्म करना। लेकिन यही येलो जर्नलिज्म है मजहब के अंदर और दीन के अंदर, जो दीन को तबाह कर रही है और मजहब को बिगाड़ रही है और उसके सिस्टम को खराब कर रही है। आज जुल्म जोर नाइंसाफी और हक तलफी का नाम मजहब रख लिया गया, मगर उनकी यादें ताजा हैं। और अजीजान गिरामी कहने को तो बहुत कुछ दिल चाहता है मगर हमारा रवाज यह है कि हम अपनी मजलिसों में बहुत देर अपने मरने वालों का तस्करा नहीं करते, इसलिए क्या तस्करा आसानी है। और कल हम भी फना हो जाएंगे, तस्करा करने वाले भी ना रहेंगे, लेकिन एक तस्करा ऐसा है कि इसके लिए अल्लाह ने जिम्मेदारी दी है तो ये बाकी रहेगा। और वो जिक्र हुसैन है और वो तस्करा हुसैन इब्ने अली है, ये जो हर जमाने में हुआ और आज भी हो रहा है। और 1400 बरस हो गए लेकिन इस 1400 बरस में वाकई की चमक दमक जितना वाकया पुराना होता जाता है उतना उसकी अहमियत घटती जाती है। अखबार में पहले दिन जो खबर फ्रंट पेज पर होती है दूसरे दिन अगर वही खबर छापी जाती है तो आखिरी पेज पर चली जाती है, और तीसरे दिन फिर अगर आती है तो अंदर के पेज पर आती है, और चौथे दिन कोई अखबार छापने पर तैयार नहीं होता इसलिए कि खबर तो कई बार छप चुकी। लेकिन मुहर्रम हर साल ताजा है, लोग कहते हैं कि सस्पेंस या क्लाइमेक्स रोते तो हैं, देखिए रोते हैं लोग, हम जानते हैं कि ट्रेजेडी पर रोना आता है, लेकिन ट्रेजेडी पर जो रोना आता है तो कैसे आता है,
सस्पेंस और क्लाइमेक्स का यूज है कि जिसकी वजह से रोना आता है। मुहर्रम में न सस्पेंस है न क्लाइमेक्स है। आइंदा साल 8 मुहर्रम को जो मजलिस पढ़ी जाएगी, चाहिए मैं आज सुना दूं कि किसके मसाइब होंगे। 7 मुहर्रम को जो कुछ पढ़ा जाएगा, चाहिए मैं आज बता दूं क्या होगा। कोई सस्पेंस नहीं है, कोई क्लाइमेक्स नहीं है, सबको सब मालूम है। हजरत अब्बास दरिया पर मशवरे के जा रहे हैं तो किसी के दिमाग में ये सस्पेंस है कि पता नहीं आज शायद पानी पहुंच जाए। अगर आप मंडी में बैठते हैं, आपको सुनते, हर साल सुनते हैं, कभी जहन में आपके पास ये आया कि शायद इस साल मुहर्रम में ये पानी पहुंच जाए? आपको मालूम है क्या इसके बाद ये होगा, इसके बाद ये पढ़ा जाएगा, इसके बाद ये पढ़ा जाएगा, इसके बाद ये पढ़ा जाएगा, लेकिन इसके बाद भी उसका गिरिया होता है। इसका मतलब ये कोई ताकत है कि जो रोला रही है, इसलिए कि रोता है आदमी। ये बात सही है, आदमी रोता है, इंसान रोता है। ये रोना जो है ये किसी मजहब से ताल्लुक नहीं रखता। हिंदू भी रोता है, मुसलमान भी रोता है, सिख भी रोता है, ईसाई भी रोता है, इंसान रोता है अपने गम में। लेकिन चंद दिन, और चंद दिन के बाद फिर आंसू कम हो जाते हैं, फिर आंसू ठंडी सांसों में बदल जाते हैं। लेकिन मुहर्रम में हर साल एक तरह लोग रोते हैं और कोई फर्क नहीं पैदा होता गिरिए में। ये रोना आम रोने की तरह नहीं है, घर में देखते हैं, हर खानदान में देखते हैं, हर महल्ले में देखते हैं, पूरी दुनिया में होता है ये रोना। जिसका जो मर जाता है तो घर वाले रोते हैं, लेकिन वह चंद दिन रोते हैं, उसके बाद खत्म हो जाता है रोना। लेकिन हुसैन के गम में रोना ये हर साल होता है, ये हर साल होता है। और किस तरीके से होता है? खुदा की कसम, आंसुओं से लोग रोते हैं। खाली रस्म और आवाज नहीं है कि आवाज निकालते हैं या मुंह बनाते हैं। मैं अपनी आंखों से आंसू बहते हुए देखता हूं कि लोगों की आंखों से आंसू गिर रहे हैं। तो अगर अंदर की मशीन चलती नहीं तो आंखों से आंसू गिरते कैसे? अल्लाह मरहूम की शादी भी नहीं हुई और मरहूम ने अपनी कोई यादगार भी नहीं छोड़ी। खुदा की कसम यह वाकया अभी तारीख के अंदर मौजूद है। भाई और भाई के वाकयात में अगर आप देखेंगे तो आपको नजर आएगा कि कर्बला के मैदान में हुसैन ने तो भाइयों के दाग उठाए, लेकिन हुसैन से पहले हजरत अब्बास ने अपने सामने अपने तीनों भाइयों को, जो और थे तीन भाई, चार भाई था ना जनाब उम्मुल बनीन के, चार बेटे आपने सुने होंगे, तो सबसे बड़े हजरत अब्बास थे और हजरत अब्बास से छोटे तीन भाई और थे। तो पहले तीनों भाइयों को एक एक करके इमाम से इजाजत दिलवाई। इनमें से दो भाई शादीशुदा थे, हजरत अब्बास के दो छोटे भाई जो थे उनकी शादियां हो चुकी, लेकिन जो आखिरी भाई थे ये 22 साल के थे और इनकी शादी अभी नहीं हुई। तारीख बताती है कि जब अपने दो और भाइयों को हुसैन पर कुर्बान कर चुके तो अब्बास ने अपने सबसे छोटे भाई को देखा, जाहिर है कि 22 वर्ष के थे, तो हजरत अब्बास से, अगर हजरत अब्बास 34 वर्ष के थे कर्बला के मैदान में, तो ये हजरत अब्बास से 12 वर्ष छोटे थे। ये हजरत अब्बास से 12 वर्ष छोटे थे, 22 वर्ष के थे। कहो भैया आओ तारीख के अंदर वो जुमले मौजूद है,
जुमले बड़े सादा है, उसके अंदर कोई मसायब नहीं है, मगर उसके अंदर एक भाई की भाई से मोहब्बत झलक रही है। और दर्द झलक रहा है जुमलों में। अजीजाने गिरामी सारी बताती है कि हजरत अब्बास ने अपने सबसे छोटे भाई को बुलाया और कहा, आओ भैया आओ, तुम्हें भी इजाजत दिला। भाई को बुलाया और फरमाया, आओ भैया आओ, तुम्हें भी इजाजत दिला दूं। और उसके बाद जो जुमले फरमाए, मैं तुम्हारी शादी भी नहीं हो रही, तुम्हारी कोई यादगार भी नहीं है, कोई औलाद भी नहीं, रहने शादी नहीं, तुम्हारी शादी भी नहीं हुई, तुम्हारी कोई यादगार भी नहीं है, मगर भैया आज आका पर कुर्बान। आज आका पर कुर्बान हो जाओ, आज आका पर निधार हो जाओ। और उनको भी याद दिलवा दी इमाम से, और वो गए और वो जाके अपना सभी बारगाह इमामत उन्होंने नजर कर दिया। तो खाली हुसैनी ने भाइयों के दाग नहीं उठाए, बल्कि हजरत अब्बास ने भी आशूर के दिन अपने भाइयों के दाग उठाए हैं। लेकिन आए वो हुसैन कि उन्होंने अपने छोटे भाई का जनाजा भी देखा और अपने बड़े भाई का जनाजा भी देखा। आप सोचिए तो सही, हुसैनी ने हसन को गुस्ल दिया, हुसैनी ने हसन की मैयत उठाई, हुसैनी ने हसन को दफन किया। हुसैन छोटे भाई थे, हसन बड़े भाई थे। और किताबों में ये भी लिखा है कि जब हसन को दफन करके पलटे हैं और घर में दाखिल हुए हैं, तो जैसे ही घर में दाखिल हुए तो पसेदर जनाबे ज़ैनब खड़ी थी। जब हुसैन दाखिल हुए घर में तो कहा, भैया एक बात बताते जाइए। क्या? फरमाइए बहन। कहा, मैंने सुना है कि बनी उमैया ने जो तीर बरसाए थे उसमें कुछ मेरे मरहूम भाई के जनाजे में भी लगे। जो तीरों की बारिश हुई थी उनमें कुछ तीर मेरे शहीद भाई के दरवाजे में भी लग गए। अब बताइए हुसैन बहन के क्या करें। वाकया तो ये हुआ था, वाकया तो ये हुआ था, बात तो ये सच्ची चीजें हुई। तो हुसैन क्या कह दें? क्या इमाम बहसियत इमाम के गलत बात कह दे? हुसैन ने सर झुका लिया। क्या बहन आपने सही सुना है? फरमाया, बहन आपने सही सुना है, पर रवायत में कि बहन ने इस भाई के जबानी ये बात सुनी कि भाई ने कहा कि बहन आपने सही सुना है। मुंह पीटा, क्या मैं आज के पहले क्यों ना मर गई जो मैं ये सुनने के लिए जिंदा रह गई कि मेरे भाई के जनाजे में तीर महबस हो गए। मैं कहूंगा, दीदी अगर आप मर जाइएगा तो करबला में अली अकबर के जनाजे को सहारा कौन देगा? ए दीदी, जब से खेमों से सैलानियों को कौन निकालेगा? ए दीदी अगर आप मर जाइएगा तो सैयद सज्जाद को जब से खेमे से अरे भगवान अल्लाह। तो हुसैन ने हसन की मैयत भी उठाई और हुसैन ने अब्बास को भी इजाजत दी। अनिदान गिरामी, जब सब शहीद हो गए और हुसैन के सारे असाब अंसार काम आ गए, तो आखिर में हजरत अब्बास आए, कहा आका अब मुझे इजाजत दीजिए। तो जब जुमला कहा था, भैया तुम तो मेरे लश्कर के अलमदार हो, कहा था वो लश्कर कहा गया मैं जिसका अलमदार था, अब अलमदार को वहीं जाने दीजिए जहाँ लश्कर गया। अब्बास इजाजत मांग रहे हैं, हुसैन इजाजत नहीं दे रहे हैं,
करबला का अंजाम करीब है, हजर का वक्त करीब आता जा रहा है। अगर अब्बास को इजाजत मिल जाएगी तो लड़ाई इतनी देर खिंच जाएगी कि मैदान करबला में शाम हो जाए और वादा वफाई का वक्त गुजर जाए। लिहाजा हुसैन इजाजत न देंगे। तारीख बताती है कि भाइयों भाइयों में बातें हो रही थी कि सकीना प्यासे बच्चों को लिए हुए खेमे में आई अलताज। ये चचा प्यास हलाक किए दे रही है। बहुसैन ने बच्चों को देखा, अब्बास को देखा, मछली है सकीना। हुसैन ने कहा कि अच्छा भैया अगर जा रहे हो तो लड़ने की आदत तो नहीं है, इन प्यासे बच्चों के लिए पानी की कोई जमीन करना, इन प्यासे बच्चों के लिए पानी की कोई जमीन करना। तारीख बताती है कि किसी जरूरत से अब्बास को इजाजत तो मिली। सकीना दौड़ के खेमे में गई, एक सूखा मशकीला ले आई। चचा ने मशकीला लिया, तसव्वुर की आंखों से देखिए, तारीफ बता रही है कि सकीना मशकीला दे रही है, अब्बास मशकीला ले रहे हैं। बलंद कामत चचा अपने बलंद कामत घोड़े से झुक के मशकीला ले रहा है। 4 बरस की छोटी सी भतीजी अपने नन्हे नन्हे हाथ उठा के मशकीला दे रही है। यह अब्बास और सकीना की आखिरी मुलाकात है। इसके बाद न अब्बास ने सकीना को देखा, न सकीना ने अब्बास को देखा। अब्बास दरिया से पलट के न आए, सकीना शाम से न आई। आज तक अब्बास के अलम में बच के सकीना बनी है, जो चचा भतीजी की मोहब्बत की दास्तान।